हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका फ्रेंड। आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया, उसके लिए दिल से थैंक यू। और प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और मैं जो बताना चाहता हूं, जानकारी देना चाहता हूं, वो आप तक पहुंच सके। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों ऐसा है कि क्या आप अपने बच्चों को कफ सिरप देते हैं? जी हाँ, सर्दी जुकाम होने पर आप अपने बच्चों को कफ सिरप देते होंगे, तो ज़रा अलर्ट रहें, क्योंकि दो ऐसी कंपनियां हैं जो कफ सिरप बनाती हैं और उनके इस्तेमाल पर WHO ने चेतावनी जारी की है। जी हाँ, ये दो कंपनियों का नाम है डाक वन मैन सिरप, जी हाँ, और एक है एम्ब्रोल सिरप। जी हाँ, डाक वन मैन सिरप और एम्ब्रोल सिरप, इनका निर्माण नोएडा में होता है इन सिरप का। जी हाँ, और इन दोनों कंपनियों ने अपना जो सुरक्षा जो मानक है, जो कुछ भी सेफ्टी है, वो कुछ भी डॉक्यूमेंट्स WHO को नहीं सौंपा है। जी हाँ, तो जबकि नियम ये है कि सब कुछ जो यूज हो रहा है, सुरक्षा मानक है, वो बताना पड़ता है WHO को। तो इसलिए आप अलर्ट रहें और अपने बच्चों को यदि ये सिरप डाक वन मैन सिरप और एम्ब्रोल सिरप यदि आप दे रहे हैं तो ज़रा सचेत रहें, क्योंकि WHO ने इनके लिए चेतावनी जारी की है। जी हाँ, और ये थी आज की जानकारी। और प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि अपनी बात आप तक पहुंच सके। और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया, उसके दिल से थैंक यू दोस्तों, वेरी वेरी मच।